बस पीछे ओ ऐसा रिकॉर्ड हो रहा है। अच्छा कैमरा से पता है क्लियर रिकॉर्ड हो रहा है देखा? हाँ देखो पूरा क्लियर है कैमरा से क्लियर रिकॉर्डिंग है भाई। दिख उतना क्लियर नहीं रहा है हाँ ये हम लोग आगे पहुंचे यहाँ से देखो वो हिरन अंदर आगे घाटों पर आगे घाटों पर क्या है घाटों पर आगे घाटों पर आगे यहाँ से देख बादलों को छीनते हैं हाँ पापा मुझे डर लग रहा है कुछ निकल रहे हैं विंग से सब क्लियर रिकॉर्डिंग है इसके फोन में मेरा कैमरा ठीक है हाँ उसमें कैमरा ओ मुझे इसमें इसका बना रहा है हम लोग क्रैश हो जाएंगे क्यों ओ वो देख एक्सपीरियंस पायलट है this indigo is waiting. I'm so low. ये बारिश हुई है रूम Mama, please hurry up. Landing 222. होएगा ना 756 miles away. Let's go to beach. And 271. We landed. Alright, chill. Okay. Slow down. Don't be shy. ये होता है चलो यार भगवान भरोसे आगे इसके आगे गिर नहीं जाए. No way. करण यहाँ पे सिंगापुर एयरलाइंस. वो देख इसमें फीजी है फीजी. मस्त है ना करण. ये अनमैच मुझे ऐसा एयरपोर्ट कभी मिलेगा नहीं. ओ ये बहुत अच्छी सीन है. पापा let's go baby. देखो आपको बोल रहा है पापा लेट्स गो बेबी मेरे को कंट्रोल था वो. चलो अपने घर में हम करेंगे कोई ना किसी का झंझट ना किसी का कुछ नहीं मैं अकेले आप अकेले चल है ना अब यहाँ से एक नया दौर शुरू करेंगे है ना नया लाइफ शुरू करेंगे फोन का नौटंकी देखा शुगर कोटेड बातें करते सामने आए थे देखो असलियत सामने आ गई सुनाया तो गए उनको नहीं हुआ तो मत लगती अल्लाह के कुछ देखो सभी यात्रियों से निवेदन है अपने स्थान पर बैठे रहे कुर्सी की पेटी बांधे रखें. खिचड़ी तो मिल रहा है वो व्यवहार आता नहीं इसलिए कृपया ध्यान दीजिए मुंबई के टर्मिनल 1 पर पहुंच गए. अगर आपकी अगली फ्लाइट दूसरे टर्मिनल से कृपया करण साइन बोर्ड का इस्तेमाल यहाँ करें. पे है और सिंगापुर हमारे एयरलाइंस, ग्राउंड टीम पर से अभी नहीं है. संपर्क करें. दोनों टर्मिनल के बीच की दूरी लगभग 35 मिनट की है. धन्यवाद लेडीज एंड जेंटलमैन. We have arrived at Mumbai Terminal 1. If your connecting flight is from another terminal, please follow the signage for further assistance. Approach our ground team. Travel time between terminals is approximately 35 minutes. Thank you. आई थिंक कब 2 घंटे कितना और 35 मिनट लगा ना क्या ऐसा लगा हाँ नहीं जितना मुंबई का टाइमिंग लगता उतना ही मास्क पहन ट्रिप बनाएगी अभी नहीं. अब आप मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं. आपसे निवेदन है कि द्वार खुलने के बाद कृपया विंडो शेड्स बंद कर दें और एयर वेंट्स खोल दें. आप अपनी सीट पॉकेट ठीक से देख लें ताकि आपका कोई सामान जैसे कि ईयरफोन या चश्मे विमान में न रह जाए. सीट बेल्ट का संकेत बंद होने तक कृपया आप अपनी कुर्सी की पेटी बांधे रखें Passengers kindly remain seated. Cabin crew is on all slides. Thank you. और अपने सामान की पहचान कर लें. विमान से उतरते समय अन्य यात्रियों से पर्याप्त दूरी बनाए रखें. अपनी यात्रा में इंडिगो को शामिल करने के लिए धन्यवाद. You are free to use your mobile phones now. We request you to close the window shades and open the air vents after the doors open.
Please check the seat pocket for any personal belongings like earphones or spectacles. Do remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign is switched off. Open the overhead bins carefully and ensure you have the right bag with you. For your own safety, please maintain safe distance while detraining. Thank you for flying with Indigo. See you next time. See you next time. विमान के द्वार खुलने तक आप अपने स्थान पर बैठे हैं. Requesting all passengers to kindly remain seated until the aircraft doors are open. Thank you. कौन सी इंडिगो की गाड़ी? इंडिगो की. इनकी डिमांड ना बारिश हो रही है ना, इसमें के बाद गाड़ी आई. पापा स्मेल कैसा है ना? ये करना पड़ेगा ना, और सुबह अभी बुक कर दो, अभी नहीं क्या है, तो वेट ना करना पड़ेगा. करण वो देख. 10 मिनट बोलता है. अच्छा करण हमारी बस है. आई थिंक बस और है. गाड़ियाँ हैं बहुत सारी. प्लीज बी द बस सो आई कैन जस्ट वॉच. आई थिंक नोट के नोट उड़ते हैं. वो ऑटो वाला देखो कैसे नोट के नोट उड़ते हैं. यहाँ से वहाँ तक 80 रुपये. किस कैसे अच्छा होगा तो खाना क्वालिटी का खाना अच्छा है. हाँ. ऐसा फूड रेस्टोरेंट है. ये क्या है? करण करण ये क्या है नीचे? What the heck was that? What's that? इंडिया के वो स्टाइलिश लगेंगे, छोटे वाले हल्के लग रहे हैं, ये बड़े खराब यार. ये तो सोती नहीं होती है. बोलता हूँ मैं रात को सो, अच्छी नींद नहीं.